हम अक्सर ही ताली बजाते हैं, कभी खुशी में, कभी तालियों से किसी को सराहते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर ताली से आवाज क्यों आती है? वो पॉप जैसी ध्वनि कैसे बनती है? वैज्ञानिकों ने अब इसका जवाब खोज निकाला है। जवाब सीधा नहीं है, बल्कि इसमें भौतिक की कई परतें छिपी हैं। अमेरिका की कार्नेल यूनिवर्सिटी और मिसिसिपी यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने इस सामान्य लगने वाली क्रिया को गहराई से समझने की कोशिश की। उनका कहना है कि ताली की आवाज सिर्फ दो हथेलियों के टकराने से नहीं आती। इसके पीछे एक हवा की जेब यानी एयर कैविटी होती है, जो तेजी से बाहर निकलती है और वही ध्वनि को जन्म देती है। वैज्ञानिकों ने इस स्टडी के लिए कई तरीके अपनाए। असली हाथों के साथ साथ सिलिकॉन से बनी नकली हाथों का भी इस्तेमाल किया। उन्होंने हाथों की गति, आकार, त्वचा की नरमी जैसी चीजों को बदल बदल कर देखा कि आवाज में क्या फर्क आता है। कार्नेल यूनिवर्सिटी के रिसर्चर येकांग फू ने कहा, हम हमेशा ताली बजाते हैं, लेकिन इसके पीछे की भौतिकी पर कभी ध्यान नहीं देते। यही इस रिसर्च का मकसद था, दुनिया को थोड़ा और गहराई से समझाना। साथ ही मिसिसिपी यूनिवर्सिटी के लीकुन झांग ने कहा, हमने सिर्फ ध्वनि पर नहीं बल्कि हवा के प्रवाह, हाथों के टकराने और उनकी बनावट पर एक साथ अध्ययन किया। यही समग्र तरीका हमें असल समझ दे सका। वैज्ञानिकों ने इसे हेल्महोल्ट्ज़ रेजोनेंस से जोड़ा है। ये वही सिद्धांत है जिसके चलते बोतल की गर्दन पर फूंक मारने से एक खास ट्यून निकलती है। अंतर सिर्फ इतना है कि बोतल की दीवार सख्त होती है, जबकि हमारी हथेलियां नरम और लचीली होती है। बोतल की ध्वनि देर तक गूंजती है, जबकि ताली की आवाज छोटी और तेज पॉप जैसी होती है। एक दिलचस्प बात और भी सामने आई है कि हर व्यक्ति की ताली की आवाज अलग होती है। इसकी फ्रीक्वेंसी और टोन में फर्क होता है। मतलब जैसा हर इंसान का फिंगरप्रिंट अलग होता है, वैसे ही ताली की ध्वनि भी एक तरह की पहचान हो सकती है। आने वाले समय में ताली की आवाज से भी व्यक्ति की पहचान संभव हो सकती है। फिलहाल ये जानकारी आपको कैसी लगी? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखकर बताएं। ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलें।